वालेकुम नाज़रीन, कैसे हो? उम्मीद रखती हूँ आप बहुत खुश होंगे, अपने घर में खुश रहेंगे। और मैं आज आलू लेके आई हूँ। आलू की ये मैंने बॉयल करी, आलू के बिस्किट बनाऊंगी इंशाल्लाह, बहुत अच्छे बनेंगे, नमकीन बिस्किट। ये मैंने इनको अच्छी तरीके से चम्मच की मदद से इसको कर लिया है। और ये मेरे पास थोड़ी सी दाल है, 1 चम्मच के बराबर होगी ये दाल। ये भी इसी के अंदर मैंने शामिल कर देनी है। ये भी बॉयल हुई हुई है, 1 चम्मच में डाल रही हूँ, थोड़ा सा टेस्ट। ये मैंने 1 चम्मच मसूर की दाल थी, ये भी मैंने इसके अंदर मिक्स कर दी, थोड़ा सा टेस्ट आएगा। और जीरा, सफ़ेद जीरा है भुना हुआ, ये मैंने थोड़ा सा हथेली की मदद से ये मैंने मोटा मोटा कर दिया। ये मेरे पास काली मिर्चें हैं, थोड़ा सा ये भी हल्के से डालूंगी, ये भी मैंने कट कर दिया। ये मेरे पास धनिया है, 1 चम्मच के बराबर धनिया, ये है धो के अच्छी तरीके से, ये भी इसके अंदर शामिल कर देना है। ये मेरे पास प्याज है, हरा प्याज है, बारीक बारीक काटा हुआ, 1 चम्मच के बराबर ये भी हो जाएगी, ये भी इसके अंदर शामिल कर देना है मैंने। देख सकते हो थोड़ा सा मैंने इसके अंदर धनिया कूटा हुआ सूखा, ये थोड़ा सा टच करेंगे, ज़्यादा नहीं डालना, बिल्कुल कम डालना है। इसमें मैं नमक डालूंगी, थोड़ा सा अपने हिसाब से डालना है, जितनी आपका चाहिए इतना ही चाहिए। मुझे जितना चाहिए तो मैंने ये डाल दिया इसमें। और इसके अंदर मैंने ये कॉर्नफ्लोर है, ये मैंने इसके अंदर शामिल कर रही हूँ। इसके अंदर मैंने 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर की शामिल कर दी है। अभी एक और चीज़ जाएगी, भुना हुआ बेसन मेरे पास मैंने भून के रख लेती हूँ, और ये मेरे पास भुना हुआ बेसन है, ये भी इसके अंदर मैंने शामिल कर देना है। ये अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर देना है। अगर कॉर्नफ्लोर कम होगा तो फिर मैं दोबारा शामिल कर लूँगी, नहीं तो मैं नहीं करूँगी। अब हाथों की मदद से इसको करना है, ये इसको हाथों की मदद से इसको इस तरह मिक्स कर लेना है। और बेसन 1 चम्मच के बराबर मैंने बेसन कर लिया है ये। और थोड़ा सा मैं इसके अंदर ये कॉर्नफ्लोर ये इतना और ले लूँगी, बस इसमें ये बहुत हो जाएगा, ज़्यादा नहीं शामिल करना है, ये कड़क हो जाएंगे इस वजह से। बस कर सकते हो। ये मैंने इस तरह आटे की तरह गूंद लिया है, इसको मैं 2 से 3 मिनट इसको ढक लूँगी, फिर मैं आपको मिलती हूँ। ये देखते हैं इस तरह बन चुका है माशाल्लाह से, ये देखो कितना अच्छा बना है। मैंने हाथों पे ले लेना है इस तरह का, ये किसी चीज़ का ढक्कन ले लेना है, और इसके ऊपर ये है इस तरह से, तो कोई भी चप्पल ले लो, कोई भी थैली लेके इस तरह इसके ऊपर ये कर लेना। ये मैंने ढक्कन ले लिया था, इसके अंदर अभी थोड़ा सा ऑयल लगा लूँगी, या तेल लगा लो, घी है जो भी आप लोगों के पास है, इस तरह लगा के ये ऐसे देख सकते हो। इस तरह मैंने गोल बना लिया है, ये इस तरह आसानी से निकल जाएगा। ये देखो इस तरह है। ये मोटापा अपने हिसाब से रखना है, जितना ही बनाना है, मोटा पतला आप खुद कर सकते हो। ये इस तरह टिक्कियाँ बना लेनी है, ये देख सकते हैं इस तरह मैंने टिक्कियाँ बना रही हूँ, आपको फिर दिखाती हूँ। ये देखो इस तरह बना के सारी की सारी फिर तरह मैंने ये टिक्कियाँ बना ली हैं। ये देखो इस तरह, अगर से थोड़ा सा गुलाई नहीं तो ऐसे हाथ में इस तरह करके ये गुलाई कर लेनी है, बिस्किट के शेप दे देना है। माशाल्लाह ये बहुत अच्छे बनेंगे और बच्चे शौक़ से खाएंगे इस तरीके से। और मैं आगे दिखाती हूँ आप लोगों को। ये भी ये डिज़ाइन बनाने के लिए ये माशाल्लाह बच्चे फिर शौक़ से खाते हैं। थोड़ा सा ये कर रही हूँ इस तरह, और ये ऐसे यूँ करके यूँ बना लेना है। और ये सारे इसी तरह बना के फिर दिखाती हूँ। साथ ऐसी चम्मच ले लेनी है, इसकी मदद से ऐसे कर देना है। ये थोड़ा सा डिज़ाइन बना लेना, बच्चे शौक़ से खाएंगे इस तरह से। और पेंसिल ले लेनी है, गोल सी कोई भी पेंसिल ले लो, कुछ भी है तो उसको इस तरह से करके, और ये माशाल्लाह इस तरह बन जाएंगे। आपको मैं अभी दिखाती हूँ। घी मैंने उधर चढ़ाया हुआ है और गरम हो रहे हैं, मैं अभी दिखाती हूँ उनको तल के। ये मैंने फ्राई पैन ऊपर रख दिया, मैंने ऑयल डाल दिया है इसके अंदर। ये देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इस तरह इसको तल लेना है सारे इस तरह। ये बिस्किट बना लेने हैं, बच्चे शौक़ से खाएंगे माशाल्लाह से, नमकीन है और ये बच्चे शौक़ से खाएंगे। ये देखो ये दोनों तरफ से इस तरह गोल्डन हो चुकी हैं। ये इसको 2 से 3 मिनट लगे हैं इसको पकने में, और ये गोल्डन हो चुके हैं माशाल्लाह, बच्चे शौक़ से खाएंगे। देखना ये नमकीन बिस्किट मैंने बनाए हैं, तो ये मैं निकाल रही हूँ। ये अच्छी तरीके से घी निकाल लेना है, पेपर रख लेना है, पेपर से
घी निकाल के फिर आपको दिखाती हूँ। ये अभी देख सकते हो, ये मैंने बना लिए माशाल्लाह से। ये मैंने बना लिए आलू के बिस्किट, और माशाल्लाह ये बहुत अच्छे बनते हैं और बच्चे शौक़ से खाएंगे। ये ज़रूर ट्राई करना है। और मैं एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर होंगी कल, और इंशाल्लाह दुआओं में याद रखना।